नमस्कार दोस्तों। अगर आपको बहुत ज़्यादा खर्राटे आते हैं यानी कि आपको खर्राटों की समस्या यानी कि स्नोरिंग की समस्या है तो उसके बारे में आज आपको कुछ बातें बताऊंगा और उसकी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जानकारी दूंगा। तो मैं डॉक्टर अमित, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, स्नोरिंग यानी कि जिसे हम हिंदी में खर्राटे कहते हैं, जब रात को सोते समय सांस लेते हैं छोड़ते हैं उस दौरान जो आवाज़ निकलती है लोडली वाइब्रेशन सी, तो उस आवाज़ को जो स्नोरिंग कहते हैं, खर्राटे कहते हैं। तो ये कैसे क्रिएट होती है उसको बताता हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको इसके कॉज भी बताऊंगा क्या कारण है जो स्नोरिंग के। तो पहले हम इसके बारे में जानते हैं कि कैसे क्रिएट होती है। जैसे आप देख सकते हैं, जब हम सांस लेते हैं नाक से, तो नाक की जो पाइप रहता है, जो ट्रैक रहता है नाक का, तो यहाँ से जाते हुए ऐसे थ्रोट की तरफ जाते हैं। तो मैं आपको पिक भी लगाऊंगा जहाँ से आप इजिली समझ सके। और जो मुंह की पाइप रहता है यानी कि ट्रैक रहता है जो थ्रोट यानी मुंह का, तो वो भी यहाँ से जाते हुए यहाँ दोनों मिक्स हो जाते हैं, तो यहाँ पे गले पे जाके, तो जो मुंह के आप सामने देख सकते हैं यहाँ पे यूबुला रहता है जो लटका हुआ, जो आप देख सकते हैं अपने मुंह के अंदर। और सामने जो रहती है सॉफ्ट पैलेट रहती है। जब हम रात को सोते हैं, जब ऐसे लेटते हैं, तो ये जो यूबुला वो भी रिलैक्स कर जाता है निचली साइड को, और सॉफ्ट पैलेट भी रिलैक्स कर जाती है। जो पिछले वाला जो ट्रैक रहता है और जो आगे वाला ट्रैक रहता है, थोड़ा जब रिलैक्स होता है, जो पीछे वाला जो पाइप रहता है यानी ट्रैक रहता है हवा का, वो थोड़ा कम हो जाता है। जिसके कारण जब हम सांस लेते हैं और छोड़ते हैं, तो जो यूबुला रहता है जो कि यहाँ सामने देखिए लटका रहता है, यहाँ पे आप बिल्कुल थ्रोट के सामने मैं पिक लगाऊं जहाँ से आप समझ सकते हैं कि यूबुला क्या होता है। जैसे हम सांस छोड़ते हैं और लेते हैं तो वो वाइब्रेट करता है, तो ऐसे हिलता रहता है, जिससे कि जो वाइब्रेशन तैयार होती है और साउंड तैयार होती है। और उसी को हम जो जब साउंड तैयार हो जाती है और जो आवाजें आती है रात को सोते समय खराटों की, तो उसी को हम खराटे कहते हैं। ये इसका प्रोसेस रहता है, यानी कि ये ऐसे क्रिएट होती है स्नोरिंग, यानी कि खराटे ऐसे क्रिएट होते हैं। अब इसके कारण की तरफ चलते हैं कि कारण क्या है स्नोरिंग की, खराटों के जो कारण क्या है। तो पहला कारण रहता है कि जो हमारे मुंह की, हमारी नाक की जो मांसपेशियां अगर वो वीक रहती हैं और वो कमजोर रहती है, तो उसके कारण ये समस्या हो सकती है। जैसे कि जो सॉफ्ट पैलेट है अगर वो वीक रहती है, या फिर वहाँ पे इन्फ्लामेशन आ जाती है, वहाँ पे स्वेलिंग हो जाती है, जिससे को इन्फ्लेम्ड हो जाता है, और जो सांस लेने का जो ट्रैक है वो थोड़ा कम हो जाता है, जिसके कारण भी समस्या हो सकती है। उसका यूबुला, जो कि आपको सामने पिक लगा दूंगा जहाँ से आप समझ सकते हैं कि यूबुला क्या होता है, जो कि आप अपने मुंह में देख सकते हैं सामने रहता है। अगर वहाँ पे इन्फ्लामेशन हो जाती है, वहाँ पे स्वेलिंग आती है, इन्फेक्शन होता है, उसके कारण भी समस्या रहती है। उसके बाद हो गया जैसे कि अगर नाक में कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है, नेजल पोलिपस यानी कि मांस बढ़ जाता है, नाक का इन्फेक्शन रहता है वहाँ पे, या फिर मांसपेशियाँ जो वीक रहती हैं, या उसके बाद हो गया अगर बहुत ज़्यादा कफ रहता है जमा, तो उसके कारण ये समस्या पाई जाती है। फिर थ्रोट में यहाँ पे इन्फेक्शन रहता है, टॉन्सिलाइटिस की समस्या रहती है, या दर्द रहता है गले में आसपास, वहाँ पे इन्फेक्शन कोई क्रिएट हो जाता है वहाँ पे, तो उसके कारण भी समस्या पाई जाती है। उसके बाद अगर आप बहुत ज़्यादा मोटे पर्सन है, ओवेज पर्सन है, तो उसमें भी समस्या देखी जाती है। बहुत ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं, ड्रिंक करते हैं, कोई आप दवाई यानी कि कोई मेडिसिन आप लंबे समय से ले रहे हैं, तो उसके कारण भी समस्या देखी जाती है। तो ये इसके कुछ कॉज पाए जाते हैं जिनके कारण ये समस्या पाई जाती है। स्नोरिंग की समस्या रहती है, तो ये कुछ कॉज है जिनके कारण जो है खराटों की समस्या पाई जाती है। जब भी खराटों की समस्या रहती है यानी कि स्नोरिंग की समस्या रहती है, यानी जिस पर्सन को खराटे की समस्या रहती है और उसके आसपास जो भी पर्सन होता है वो काफ़ी डिस्टर्ब नींद लेता है, यानी कि उसको सही से नींद नहीं आ पाती, वो डिस्टर्ब होता रहता है, तो ये इसमें देखा जाता है। उसके बाद अगर जिनको जो है स्नोरिंग की समस्या यानी खराटों की समस्या रहती है, उनको हार्ट की प्रॉब्लम्स भी देखी जाती है, क्योंकि जब सही से सांस नहीं आ पाएगी, सांस नहीं जा पाएगी, तो उससे हार्ट अटैक की प्रॉब्लम हो सकती है। हार्ट से रिलेटेड समस्याएं देखने को मिलती हैं, क्योंकि जैसी सांस जो है अप डाउन यानी कि हम ना सही से ले पाते ना सही से छोड़ पाते, इसमें प्रॉब्लम रहती है सांस की, जिसके कारण ये क्रिएट होती है स्नोरिंग प्रॉब्लम। तो उस समय हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी देखी जाती है, जैसे कि हार्ट अटैक की समस्या जो है बढ़ जाती है। दोस्तों, अब चलते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन की तरफ कि कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन यूज करनी चाहिए खराटों में। तो सबसे पहले होम्योपैथिक मेडिसिन रहती है ओपियम। ओपियम 200 पोटेंशियम में, तो ये बहुत अच्छे रिजल्ट देती है खराटों में। अगर जो खराटा काफ़ी लंबे समय तक यानी कि जो ड्यूरेशन रहता है खराटे वो काफ़ी लंबा रहता है और काफ़ी हैवी साउंड रहता है, लोडली साउंड रहता है, और जब सांस लेते टाइम ये प्रॉब्लम क्रिएट होती है और ओल्ड पर्सन में काफ़ी देखी जाती है और सांस लेने में थोड़ी दिक्कत रहती है, तो उसमें ओपियम बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। और इसको 200 पोटेंशियम में लेना 3 से 4 टैबलेट दिन में एक बार लेना, हर 2 दिन के बाद, यानी कि आज दी फिर 2 दिन का गैप देना, उसके बाद लेनी, 2 दिन के गैप के बाद इसको रिपीट करना, और इसकी 3 से 4 टैबलेट दिन में एक बार लेनी, काफ़ी अच्छा रिजल्ट देती है। दूसरी होम्योपैथिक मेडिसिन है चाइना, जो कि बहुत अच्छे रिजल्ट देती है स्नोरिंग में यानी कि खराटों में। ये भी आपने 30 पोटेंशियम में यूज़ करनी है, और बच्चों में बहुत अच्छा रिजल्ट देती है चाइना की। सांस लेते इसमें और जब आप सांस छोड़ते हैं तो बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है, खराटों की आवाज़ आती है, और बेचैनी सी रहती है, सही से नींद नहीं रहती आपको। इसकी वजह से आप बार बार उठते रहते हैं, आपको सही से खराटों के कारण नींद नहीं आती है, आपकी टूट जाती है नींद। तो उसमें बहुत अच्छे रिजल्ट देती है चाइना। तो उसको अपने 30 पोटेंशियम में 3 से 4 डॉक्टर के लिए सुबह दोपहर शाम दिन में 3 बार यूज करना है। दोस्तों,
अगली होम्योपैथिक मेडिसिन है लेमिना माइनर, जो कि आपने क्यू में लेनी यानी कि मदर टिंचर में लेनी। अगर आपको नेजल पॉलिप्स की समस्या रहती है, आपकी नाक की हड्डी यानी कि मांस बड़ा रहता है जिसके कारण आपको सांस सही से नहीं आ पाती है, जिसके कारण आपको खराटों की समस्या रहती है, तो उसमें लेमिना माइनर मदर टिंचर बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। इसमें आपने 15 से 20 बूंद 1/4 कप पानी में दिन में 3 बार यूज करना है, सुबह दोपहर शाम, काफी अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन है हिपोजेनियम, जो कि बहुत अच्छी मेडिसिन है स्नोरिंग के लिए, खराटों के लिए। अगर आपको जो है नाक के अंदर, आपके गले के अंदर बहुत ज़्यादा कफ रहता है जिसके कारण आपकी समस्या रहती है, और आपको जो है खराटों की समस्या बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है, गड़गड़ा की आवाज़ रहती है, और ओल्ड पर्सन में काफ़ी देखी जाती है, तो उसमें बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। और आपके जो गले में, आपके नाक में बहुत ज़्यादा कफ रहता है, इससे सही से सांस नहीं आ पाती है, खराटों की समस्या रहती है सोते में, तो उसमें ये मेडिसिन बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। और आपने इसको 30 पोटेंशियम में यूज़ करना है, 3 से 4 टैबलेट डायरेक्टली सुबह दोपहर शाम, दिन में 3 बार यूज़ करना है, काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। तो नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन है WL45, यानी कि बीजल का 45 यानी 45 नंबर ड्रॉप, जो कि स्नोरिंग में यानी खराटों में बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। तो इसको आपने यूज़ करना है 1 चम्मच पानी में 10 बूंदे डाल के, दिन में 3 बार यूज़ करनी है, सुबह दोपहर शाम को, काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। तो दोस्तों इन मेडिसिन को अगर आपको समस्या रहती है, खराटों की स्नोरिंग की समस्या रहती है, तो उसमें आप इन मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। जिन मेडिसिन के साथ आपके लक्षण मिलते हैं तो उनको आप यूज़ कर सकते हैं, और साथ में WL जो 45 ड्रॉप रहती है उन मेडिसिन के साथ आप ऐड कर सकते हैं। उन मेडिसिन के जिनके सिम्टम मैच करते हैं उनके साथ आप इस पेटेंट मेडिसिन को साथ में लिख सकते हैं, और काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं स्नोरिंग में यानी कि खराटों में। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन रहता है उसको दबाना ना भूलें, साथ में एक बेल आइकन रहता है उसको भी दबाना ना भूलें, इससे कि जैसे ही मैं होम्योपैथी से रिलेटेड, हेल्थ से रिलेटेड वीडियोज़ लेके आऊँगा उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।